तो हेलो फ्रेंड्स, कैसे आप सभी। आशा करती हूँ आप सभी ठीक होंगे। और इतना दिनों से मैंने प्रयास कर रही थी, हिचकी तो आई नहीं। और आज मैं जो भी खाने के लिए बोले थे व्यूअर्स ने, तो मैगी, और इसमें तीखट बहुत है तो मैं खाती हूँ और देखती हूँ कि हिचकी आ रही कि नहीं। तो वीडियो में पूरा बने रहे। और मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक करें, शेयर करें, कमेंट जरूर करें कि आप सभी को ये वीडियो कैसा लगा। तो चलिए आगे वीडियो देखते रहिए। तो फ्रेंड्स, मैं खाती हूँ मैगी। और पानी जो है मैंने नहीं लिए हुए है, तो लाल मिर्च तीखट वाला डाले हुए। पता नहीं फ्रेंड्स, मुझे हिचके आएंगे भी या नहीं, पर कोशिश। तो फ्रेंड्स सॉरी, आप सभी भी आइए खाने को। हिचकी मुझे आए या ना आए, आप सभी आ जाइए खाने को। टिकट है फ्रेंड्स, और वो तीखा होता है ना, उस वैसा वाला है जो बनाई थी मैं। अभी वैसी निकल रही हूँ कि हिचकी आ जाए। अभी जो है अटक रहा है पर हिचकी।
यहाँ पे अटक रहा है फ्रेंड्स। तीखा बहुत है और पानी पीने का इच्छा है पर तो फ्रेंड्स अच्छी तरह से मुझे जो है हिचकी नहीं आ रहा है बाहर जोर जोर से। तो तो कैसा भी करके मेरा कैसा भी टूटा फूटा जो हिचकी है फ्रेंड्स आए है। तो चलिए लाइट भी चले गए हैं वीडियो करते करते। तो बहुत मुश्किल था ये वाला चैलेंज। मैं पानी पीती हूँ फ्रेंड्स, मुंह भी मेरा जल रहा है और अटक गया है इधर। तो चलिए नेक्स्ट वीडियो में मिलती हूँ, तब तक बाय।